तो आज हमने डाला खेतों में गोबर, क्योंकि हम इसमें लगाएंगे अदरक। फिर की गई बैलों द्वारा खेतों में जुताई। फिर रोज के कामों को मद्देनजर रखते हुए हमने काटी घास, और यहाँ लगा रही थी मम्मी पापा मिर्च। आजकल जो है पहाड़ों में इंद्र देवता कुछ ज्यादा ही प्रसन्न हो रखे हैं, तो आंधी तूफान के साथ उसके बाद हो गई थी बहुत तेज बारिश। तो आज के ब्लॉग में इतना ही, और हमारे यहाँ फिर लाइट भी चली गई थी। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।